तो आज हम बताने वाले हैं गैस पंप कैसे लगाते हैं। डोर को, जो लॉफ्ट का डोर रहता है ना वार्डरोब में, उस पर ये पंप कैसे लगाते हैं वो इस वीडियो में हम पूरा बताने वाले हैं। और वीडियो पूरा देखें और अच्छा लगेगा तो लाइक कमेंट ज़रूर करें। तो आज हम लगाने वाले हैं इसका, और ये डोर है तो इसको हम आज लगा के दिखाने वाले हैं आपको कैसे तो ये पंप आ गया और ये आ गया अंदर का डोर। और यहाँ से हम छोड़ेंगे 3 इंच, ऊपर से 3 इंच छोड़ेंगे और यहाँ और साइड में छोड़ेंगे 10.5 इंच। यहाँ से 10.5 इंच। और ये पंप है हमारे पास 8 फीट का, 12 इंच का है। और इसका भी करेंगे यहाँ पे मार्किंग। अभी हम पहले इसको लगाएंगे यहाँ पे। यहाँ पे ये लगा दिया है और अभी इसको लगाएंगे ऊपर से 10.5 इंच और आगे से आधा इंच। और अभी इसको हम लगाने वाले हैं यहाँ पे। ये लगा है गैस पंप। तो यहाँ पे हमने लगा दिया है ये गैस पंप। ऊपर से यहाँ से 10.5 इंच छोड़ा और डोर पे लगाया वो 3 इंच छोड़ा है। तो अभी इधर का भी लगा के, जैसे इधर लगाया ऐसा इधर भी लगाएंगे। लग गया, अभी देखते हैं बंद करके कैसे होता है। लग तो बरोबर रहा है।